चलिए इसे मंगाकर ट्राई करते हैं। तो ये रही सेम टू सेम एलईडी फ्लूड लाइट। इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर हमें एक टाइप सी टू यूएसबी चार्जिंग केबल मिल जाती है। तो भाई कुछ इस तरह की है हमारी एलईडी फ्लूड लाइट। सामने की ओर आपको 114 एलईडी मिल जाती हैं। ऊपर की साइड आपको बैटरी इंडिकेशन मिल जाएंगे, यूएसबी पोर्ट मिलेंगे। बैक साइड में आपको एक सोलर पैनल मिल जाता है, जिससे आप इस लाइट को दिन में चार्ज करते हैं और नाइट में इसको यूज करते हैं। तो चलिए अब इसको ट्राई करते हैं। भाई साहब कितना जबरदस्त उजाला है इसमें, और इसकी सर्च लाइट में आपको इतना उजाला देखने को मिल जाता है। इससे हमने मोबाइल चार्ज किया। अगर आप कैंपिंग, फिशिंग या गार्डन के लिए एक सोलर फ्लूड लाइट लेना चाहते हैं तो खरीदने का लिंक कॉर्नर में मिल जाएगा।